तो इमेजिन करो अगर बाइक पे जा रहे हैं और पुलिस वाले ने पकड़ लिया तो गाड़ी पे कितने लोग होंगे? 1 2 3। हमें पकड़ा, हम 5 बैठे थे। उम्मीद तो कर भी नहीं सकते कि छोड़ देगा। और जो आगे बैठा ना वो गाड़ी नहीं चला रहा, उसके हाथ में हैंडल नहीं है, वो बस गियर चेंज कर रहा है। हैंडल दूसरे वाले के हाथ में है, गाड़ी तीसरे वाले की है, और हेलमेट है एक, वो भी हाथ में। 5वां पता है कहाँ बैठा है? टंकी पे, उल्टा। हमें देख के पुलिस वाले मेरे पास सर नोच ले, तो क्या करूं सालों का, हैं? हमें से कह रहा छोड़ दो ये, हम तो ऐ चूतिया।